नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको लेवोसिट्रिजिन सिरप के बारे में बताऊंगा। जो बच्चों को छोटे मोटे जैसे कि सर्दी जुकाम हो जाती है, कफ की समस्या हो जाती है, तो यह बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। तो आज मैं आपको इसी दवा के बारे में बताऊंगा, कैसे आपको लेनी है, कैसे आपको देना है और कितने टाइम आपको देना है, कैसे आपको यूज करना है। तो आज मैं आपको इसी के बारे में बताऊंगा। तो मैं डॉक्टर रजनीश, आपको मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, यह एक 60 ml की फाइल आती है लेवोसिट्रिजिन और इसका नाम है एल सिटजेलाइक सिरप। दोस्तों, ये आपको मेडिकल पे लेवोसिट्रिजिन आपको कहना है कि मुझे लेवोसिट्रिजिन एक सिरप दीजिए। दोस्तों, यह बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। जैसे कि बच्चों को बहुत ही जल्दी सर्दी जुकाम हो जाता है, जैसे कि पानी में भीग जाते हैं बच्चे और उन्हें सर्दी जुकाम हो जाती है, कफ की समस्या हो जाती है, बहुत ही ज़्यादा कफ हो जाती है, सांस लेने में दिक्कत होती है और बहुत ही ज़्यादा कफ की समस्या तो बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो उसमें बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है और बहुत ही जल्दी रिलाइज यानी बहुत ही जल्दी ठीक भी हो जाते हैं लेवोसिट्रिजिन सिरप से। तो दोस्तों, यह दवा अपने घर पर रखनी चाहिए। बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। जैसे कि सर्दी जुकाम, जो बहुत ज़्यादा नाक बहने लगती है, छींके आने लगती है, कफ की समस्या हो जाती है, एलर्जी, तो दोस्तों इसके लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है बच्चों के लिए। तो दोस्तों, यह दवा अपने घर पर रखनी चाहिए। दोस्तों, यह दवा एलोपैथिक सिरप है और किसी भी एलोपैथिक मेडिकल पे आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों, इस दवा का जो प्राइस है 85 रुपये है। ये मैं आपको बताता हूँ खोल के किस तरह से आपको दिखेगा। जैसे कि ये आप देख सकते हैं, एक ढक्कन मिल जाएगा। दोस्तों, अब चलते हैं इस दवा को किस तरह से आपको यूज करना है। दोस्तों, यदि बच्चा 5 से 10 वर्ष के बीच में है तो इसे 2.5 ml आपको 2 टाइम देना है, और बच्चा 10 से 14 वर्ष के बीच में है तो इसे 5 ml 2 टाइम देना है। या आप अपने डॉक्टर के सलाह से भी आप दे सकते हैं। डॉक्टर नज़दीकी हैं तो उन्हें आप जाकर इस दवा को आप दिखाइएगा और बच्चों को ले जाइएगा, तो खुद ही बता देंगे कि इसे इस दवा को कितना ml देना चाहिए, या आप समझ जाएंगे। तो दोस्तों, यह दवा आपने घर पर रखनी चाहिए और सर्दी के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है, कफ के लिए। तो दोस्तों, बस आज की वीडियो में भी बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच वीडियो देखने के लिए।